हेलो स्टूडेंट, हाउ आर यू? टुडे आई विल टीच यू क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्लास 10 मैथमेटिक्स, पार्ट 1 इन सेंस. इन दिस वीडियो यू गेट सम इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन एंड फार्मूलेज ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन. व्हाट इज पॉलिनोमियल? यू नो ए पॉलिनोमियल इज एन एक्सप्रेशन कंसिस्टिंग ऑफ वेरिएबल एंड कोफिशिएंट दैट इन्वॉल्व्स ओनली द ऑपरेशन ऑफ एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन and non-negative integer exponent of variable. Types of polynomial. Polynomial are different types, namely monomial, binomial and trinomial. Quadratic equation. A quadratic equation is in the form of ax square plus bx plus c is equal to 0, where a, b, c are real number and a not is equal to 0. X square ka coefficient 0 nahi ho sakta hai. Let ax square plus bx plus c is equal to 0 be a quadratic equation. If alpha is a root of this equation, it means when we put x is equal to alpha, it satisfies this equation. Number of roots. A quadratic equation has two roots. The roots may not be real. इनके root real number भी हो सकते हैं और imaginary number भी हो सकते हैं. Method of solving quadratic equation. In your book, there are three method of solving: by factorization, by completing the square and by quadratic formula. By factorization method. This method is also known as splitting method. In this method, we split the middle term or coefficient of x such that the multiplication of their two parts it equal to the multiplication of a and c, means coefficient of x square into constant term. By completing the square method, इस method में हम x के coefficient में कुछ number का multiplication और divide करके उसको a प्लस बी होल स्क्वायर या a माइनस बी होल स्क्वायर के फॉर्मेट में चेंज कर देते हैं. क्वाड्रेटिक फार्मूला. टू फाइंड द रूट ऑफ ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो इज गिवन बाय x इक्वल टू माइनस बी प्लस माइनस अंडर रूट बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी अपॉन टू ए. फॉर द क्वाड्रेटिक इक्वेशन ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो, the expression is called discriminant and denoted by d, and its formula given here, d is equal to under root b square minus 4ac. The nature of root is depend the value of discriminant of the quadratic equation. If d greater than 0, then roots are real and unequal. If d is equal to 0, then equation has equal and real roots. And if d less than 0, then the quadratic equation has no real root. Quadratic equation, solution of exercise 4.1. First question, check whether the following are quadratic equation. कैसे आपको पता चलेगा कि quadratic equation है कि नहीं? अगर वो ax square plus bx plus c के फार्म में आ जाएगा जिसमें x square का coefficient 0 नहीं होना चाहिए. Here some solution are given. X plus 1 whole square is equal to 2 bracket x minus 1. इसको जब सॉल्व किया गया ईमानदारी से तो x square plus 0 into x plus 7 is equal to 0. This is an quadratic equation. Here a is equal to 1, b is equal to 0 and c is equal to 7. Again third part, x minus 2, x plus 1 is equal to x minus 1 other bracket x plus 3. इसको जब सॉल्व किया गया तो इक्वेशन आया 3x minus 1 is equal to 0. This is not an equation type ax square plus bx plus c. यहाँ x square का टर्न है ही नहीं, इसलिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है. क्वाड्रेटिक इक्वेशन होने के लिए x square का कोफिशेंट होना चाहिए. टू एक्स माइनस वन मल्टीप्लाई एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू एक्स प्लस फाइव मल्टीप्लाई एक्स माइनस वन. सिंप्लीफाइंग द गिवन इक्वेशन वी गेट
एक्स स्क्वायर माइनस 11x प्लस 8 इक्वल टू जीरो। दिस इज एन इक्वेशन ऑफ टाइप ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो। सो दिस इज द क्वाड्रेटिक इक्वेशन एंड हेयर ए इक्वल टू 1, बी इक्वल टू माइनस 11 एंड सी इक्वल टू 8। क्वेश्चन नंबर 2 इज ए स्टेटमेंट क्वेश्चन बट आई नो बेटर, यू कैन सॉल्व इट। द एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर प्लाट इज 528 मीटर स्क्वायर। द लेंथ ऑफ द प्लाट इन मीटर इज 1 मोर देन द ट्वाइस ऑफ लेंथ। फाइंड द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द प्लाट। मैंने पहले भी वीडियो में बता चुके हैं कि वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने का जो तरीका वो ये है कि आप 4-5 बार क्वेश्चन को पढ़िए और उसमें जो अननोन क्वांटिटी दी हुई है उसको एक्स या वाई सपोज करके और क्या निकालना उसका फार्मूला लगाएं। जैसे लेट द ब्रेथ ऑफ द प्लाट एक्स, लेंथ जो है वो ब्रेथ पे डिपेंड है तो हमने पहले ब्रेथ को एक्स मान लिया। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लेंथ इक्वल टू 2x प्लस 1, क्योंकि क्वेश्चन में दिया था 1 मोर देन ट्वाइस ऑफ ब्रेथ। एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो हमने एक्स इंटू 2x प्लस 1 करवा दिया और ये दिया गया था कि ये 528 के बराबर है। तो हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया 2x स्क्वायर प्लस एक्स माइनस 528। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में सिर्फ इक्वेशन बना के छोड़ना है, लेकिन यू कैन सॉल्व इट बाय स्प्लिटिंग मेथड और क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड। सिमिलरली यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन आल्सो। सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल।